and application of Gram-Schmidt procedures, right? So in last class, we have gone through the some basic concept about the Gram-Schmidt procedures, and why the Gram-Schmidt procedure is required, and why the general orthogonal signal will be converted into orthonormal signal is really important, right? Because we know that to analyze the infinite signal and the signal which has associated with the large amount of energy is very difficult to analyze, right? So infinite signal, to analyze the infinite signal is very difficult. So we should convert infinite signal into finite signal, right? That's why we move from orthogonal to orthonormality, right? And how orthogonal signal is converted into orthonormal, we have already proved in last class. But today I will also revise the last class, because some internet issues with you. So we all are know about the concept of orthogonality, and orthogonality is converted into orthonormality. An orthonormal function is required of the basic phenomena of Gram-Schmidt procedures, so that you can analyze any types of you know, representation signals. If the signal is start from 0 to 1, or start from with amplitude plus 1, sometimes amplitude is minus 1. If the signal is start from 1 to 2, or start from 0 to 2, 0 to 1 is positive and 1 to 2 is negative, then how you can analyze the signal to apply the any system, communication system. That's why we are Gram-Schmidt procedure is very important, right? So no issue. I'm just sharing my presentations, and then first I will describe everything associated with the Gram-Schmidt procedure. Then I will ask the question. So now I'm going to share my screen. First I will give all the details, then you will ask what do you want. Okay, so my screen is visible for everyone. Yes sir. Okay. Yes, sir. So in last class we know the concept of orthogonality. Orthogonality is nothing but if the two vectors are perpendicular to each other and dot product of two vectors is equal to zero is known as orthogonality, right? So the first concept is associated with the orthogonality is dot product is equal to zero, and phase difference between the two vectors is 90 degree. Second condition was the integration of cos omega ct and sin omega ct over the period tc. And TC is nothing over the period of T, and T is nothing but the n numbers of signal with a carrier time period is TC. That is integrating over the product of two orthonormal signals, orthogonal signals. Here in last class I also revised orthogonal signals over the integral multiple period of is always equal to zero. So this is the second concept related to orthogonality. Now third, so how we can define the orthonormal signals? When an orthonormal function has energy over a period is equal to 1, then function is said to be orthonormal functions. So when you will apply for the orthonormality concept, that is integration of 0 to t u1 square t dt, then value is equal to 1. Or integration of 0 to t u2t square dt is equal to 1, right? So orthonormal function has energy over a period equal to 1, right? Then the function is said to be orthonormal functions. In note, energy of power signal is infinite. We know that the nature of power signal is infinite for whole period, but it's finite for a single period, that same as a elementary method. If you want to calculate infinite signals value, you should be chunk into a small parts, right? And then integrate over the period of minus infinity to plus infinity, then you can calculate the actual value. So same here, energy of power signal is infinite,
for whole period, but it is finite for a single period. Okay, so this is the basic concept of orthogonality and orthonormality. Now, how you can convert any signal to orthonormal signals? So in last class I have provided one examples. Let us assume that xt is equal to a case omega ct. So energy is no doubt ex is ex, and I have already given the concept, the energy is finite one over the period t. So a square cos square omega ct dt is equal to 1. So when you will convert it cos omega square omega ct into 1 plus cos 2 omega ct, so just put here cos 2 theta 1 plus cos 2 theta by 2, so a square by 2, so a square by 2 into 1 plus cos 2 omega ct dt. Since you know that this is the even functions over the period t, this is equal to 0. So integration of 0 to t a square 2 dt is equal to 1. So finally we have calculated a square by 2 integration of 0 to t dt is equal to 1. So final value of a is equal to a square root of 2 by t. So how you can convert any orthogonal function into orthonormal function? The simple equation is by putting a is equal to a square root of 2 by t in orthogonal signal, either a cos omega ct or either a cos omega ct, we convert it into orthonormal signals. So hopefully this concept you are able to understood how orthogonal signal is converted into orthogonal signal is converted into orthonormal signals. So IOC, this is the concept related to the first half of the last class. Are you understood this concept? Yes, sir. Sir, it's a question. Are you able to understood this? हाँ बेटा बोलो. Yes, sir. Okay. So sir, जैसे हमने ये प्रूफ किया था लास्ट में कि मतलब putting a is equal to square root of 2 by t में, मतलब कोई भी हमें फंक्शन दिया होगा ऑर्थोगोनल, उसमें हम एक ही जगह ये पुट करेंगे तो हमारा ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन आएगा. यस यस, यदि कोई भी ऑर्थोगोनल सिग्नल दिया हुआ है उसको बोला जाए कि ये सिग्नल को पुट आपको ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल में कन्वर्ट करना है, और तो डायरेक्टली ए जहां पे एम्पलीट्यूड ए दिखेगा वहां पे आप डायरेक्टली ए इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ 2 बाय टी पुट अप कर देंगे. अगर सपोज करो कि उस फंक्शन में सिर्फ कॉस फंक्शन हो, उसमें मतलब ए में नहीं, तब पुट अप नहीं होगा ना, तब पुट अप नहीं होगा ना, क्योंकि ये आपका जो सिग्नल जो हमने यहाँ पे लिया हुआ है वो सिग्नल डिपेंड्स करता है, सिर्फ सिग्नल के कॉस और साइन पे ही डिपेंड नहीं करता, उसके एम्पलीट्यूड पे भी डिपेंड करता. ओके, फिर इसको कैसे करेंगे अगर ए नहीं होगा, मतलब तो फिर इसको, मतलब फिर इसको कैसे ऑर्थोनॉर्मल में कन्वर्ट करेंगे? हाँ, तब तो पूरा जीरो हो जाएगा ना बेटू, तब तो डायरेक्टली पूरा इक्वल टू जीरो हो जाएगा. कॉस यदि वैल्यू है डायरेक्टली, हाँ, तो डायरेक्टली इंटीग्रेशन ऑफ टी में तो जीरो हो जाएगा, तब तो सिग्नल होगा ही नहीं कुछ. सो दिस इज द फर्स्ट कॉन्सेप्ट. नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द सेकेंड कॉन्सेप्ट. सेकेंड कॉन्सेप्ट इज द इंटायर प्रोसेस इज डोमिनेटिंग बाय और रेफर्ड बाय द ग्राम स्मिथ प्रोसीजर्स. So what is the Gram-Schmidt procedures? It is the process to design an orthogonal complete set. Complete set matlab not only one signal, right? Since aapne kya kiya hua hai, infinite signal ko finite mein badalna hai. So 1, 2, 3, 4 dot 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 n signal ko liya, sabko combine kiya, aur nature near about jo infinite signal ka tha waisa to nahi hoga, but nature lagbhag same hoga, right? So humne kya kiya, it is the process to design an orthogonal complete set consisting with only finite number of functions. So infinite ko finite number functions liya aur sare ko maine jod diya, s1t s2t, ek ko cut kiya s1t, second ko s2t, third ko s3t, fourth ko s4t, fifth ko s5t, sixth ko s6t, dot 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 nt snt, right? So here there are s1t, s2t, s3t, dot dot dot, snt are n number of equations we have formulated using Gram-Schmidt procedures. So how this can be happened? So write down s11 11 hai, u1t plus s12 u2t
प्लस यहां पे क्या होता, एस वन थ्री यू थ्री टी प्लस एस वन फोर वन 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 टू वन थ्री वन फोर एंड उसके साथ यू वन टू यू वन टू टी यू टू टी यू टू थ्री यू फोर टी सिमिलरली एस वन एंड यू एन टी इज द फर्स्ट इक्वेशन. सिमिलरली सेकेंड स्टार्ट करेंगे एस टू टी, सो एस टू टी इज इक्वल टू एस टू वन टू है तो टू वन टू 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 थ्री टू फोर टू एन राइट यू वन यू टू यू थ्री यू वन यू वन टू यू थ्री देखो सब में सेम है यू वन यू वन यू वन यू टू यू टू यू टू यू एन यू एन यू एन राइट. सो सो कंप्लीट सेट ऑफ ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल इज एस वन टी एस टू टी एस थ्री टी एंड एस एन टी. सो इन जनरल यदि आपको सबका सेट निकालना हो इक्विवेलेंट वैल्यू निकालना हो जनरल इक्वेशंस सो दैट यू कैन फाइंड ऑल दीज वैल्यूज. सो हमें क्या मिलेगा एक जनरल इक्वेशंस, जनरल इक्वेशंस क्या मिलेगा, रोल नंबर थ्री, रोल नंबर थ्री प्लीज टेल मी व्हाट इज जनरल गुड मॉर्निंग सर. क्या है तो जनरल इक्वेशन क्या निकलेगा, एस आई टी इज इक्वल टू समेशन ऑफ जे इक्वल टू वन टू एन एस एस आई जे यू जे टी वेयर आई इज इक्वल टू वन टू एन एंड जे का वैल्यू कहां कहां निकलेगा वन टू एन. तो पुट करो आई इज इक्वल टू वन एंड जे इक्वल टू वन. आई यू सी हाँ आई इक्वल टू वन एंड जे इक्वल टू वन में क्या मिलेगा. हाँ बताइए बताइए मैम इफ आई इज इक्वल टू वन एंड जे इक्वल टू वन जो हमने प्रूव किया था. नहीं मुझे नहीं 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 एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट आई विल बताओ. नहीं नहीं प्लीज मैं बोल रहा हूँ इफ आई इक्वल टू वन और जे इक्वल टू वन होगा तो क्या वैल्यू होगा एस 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 का. एस वन वन यू वन टी और इन लेफ्ट साइड में क्या बनेगा वो एस आई टी की जगह पे क्या लिखूंगा मैं एस वन टी इज इक्वल टू क्या बन जाएगा एस वन वन यू वन टी राइट. तो एस वन एस वन टी इज इक्वल टू एस वन वन यू टी. और यदि मैं ये करूं जे के जगह पे टू पुट करूं यू आई इज इक्वल टू वन ही रहने दूं तो क्या मिलेगा एस वन टू में यू टू टी मिलेगा. यस एंड अभी आई कॉन्स्टेंट ही रखा है तो इसी में आ जाएगा है ना. तो सही है इक्वेशन सही. सो इन जनरल इक्वेशंस वी आर एबल टू अंडरस्टूड कि कैसे कर सकते हैं. सो दिस इक्वेशन इज अ जनरल इक्वेशंस ऑफ ग्रामर्सन पोजीशंस. नाउ स्टेप वन राइट डाउन स्टेप वन. स्टेप वन में वी आर गोइंग टू कैलकुलेट यू वन टी एंड एस वन वन. सो स्टेप वन प्लीज राइट डाउन एवरी वन इन इक्वेशन फर्स्ट ऑल द कोएफिशिएंट आर सेट टू बी जीरो. इन इक्वेशन फर्स्ट ऑल द कोएफिशिएंट आर सेट टू बी जीरो एक्सेप्ट एस वन वन. यहां पे लिख लेना एक्सेप्ट एस वन वन. हाँ तो ये वैल्यू आ चुका था. यहां तक किसी को डाउट है तो फिर मैं आगे चलू. मैं लास्ट क्लास में बहुत बच्चों को इंटरनेट की प्रॉब्लम थी इसलिए मैं यहां तक बता रहा हूं आपको. सो यू आर एबल टू कैलकुलेट यू वन टी इक्वल टू एस वन टी बाई एस वन वन and s11 equal to square root in square root of 0 to t s1 square t dt. yahan tak clear hai? yes sir. okay
सो एवरीवन ना बाद में मुझे मत बोलना कि अब नहीं समझ में आया, यहाँ तक मैं सर ये एस वन टी इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ एस वन टी अंडर यूटी। अच्छा कौन बोल रहे हो, सदत? तो यहाँ पे आ जाओ पहले, एस वन टी इज इक्वल टू एस वन वन यू वन टू टी आएगा कि नहीं आएगा पहले ये बताओ। Yes, sir, आएगा। अगर हम बाकी सारे क्वेश्चन सीक्वेंशियल पक्का और बिल्कुल इंटीग्रेशन ऑफ जीरो टू टी यू वन स्क्वायर टी डी टी डी टी इक्वल टू क्या होगा वैल्यू? कोई भी ऑर्थो नॉर्मल का सिग्नल ओवर द पीरियड टी क्या होता है? One. तो इसको मैंने वन पुट कर दिया तो एस वन वन स्क्वायर ये हो गया वन, तो एस वन वन स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो टू टी एस वन स्क्वायर टी डी टी। हाँ सर पहले देखो इधर दूसरा यस बोल रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा, लाइफ में कभी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हाँ आपको समझ आना चाहिए। तो एस वन एस यहाँ पे ये पूरा वन हो गया तो ये एस वन वन स्क्वायर हो गया बेटू। यस सर बिल्कुल सर। तो एस वन एन स्क्वायर जब स्क्वायर हटेगा तो इधर स्क्वायर रूट टू नहीं आएगा। यस सर यस सर। तो जीरो टू टी एस वन स्क्वायर टी डी टी का पावर हाफ लिख सकता हूँ। यस सर बिल्कुल सर। ओके तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है अब? नो सर। ओके नाउ स्टेप टू, स्टेप टू प्लीज सबके पास नोटबुक होना चाहिए। स्टेप टू में हम क्या कैलकुलेट करना चाहेंगे? स्टेप वन में क्या कैलकुलेट किया हमने? एस वन एस वन वन एंड यू वन टी राइट। हम करेंगे एस टू टू एंड यू टू टी। उसको कैलकुलेट करने के लिए लिख लीजिए इन इक्वेशन टू, इन इक्वेशन टू, इक्वेशन टू हेयर, इक्वेशन टू हेयर। किसी को दिक्कत है तो यहां देख लीजिए और नहीं तो स्पेक्स पहन लीजिए नहीं दिख रहा हो तो। This is equation two. Equation two, in equation two, set all coefficient equal to zero. Set all coefficient equal to zero, except S21 and S23. Except S21 and S23. In equation two, set all coefficient equal to zero, except S21 and S23. S22 लिखा हुआ है। Except एक मिनट मैं देख लेता हूँ। Step two में S22 है। हाँ S21 and S22. S22. Right, right, right. S22 ही रखेंगे ना क्योंकि तो मुझे S22 find ही करना है ना। लिख लिया? तो क्या होगा वैल्यू? Equation two किस में बदल जाएगा? S22 is equal to S21 U1T plus S22 U2T कर दीजिए। कोई दिक्कत है यहाँ पे? No sir. Now इतना लिख लिया होगा आराम से। Now multiplying both side by U1T and integrating over period T. Multiplying both sides by u1 t and integrating over period t. Zero to t s2 of t u1 t dot dt. Mute कर लो, सबको सुनाई दे रहा होगा। कोई गड़बड़ हो तो मुझे बता देना, कोई प्रॉब्लम आई कैन मॉडिफाई इट। चलिए समझ में आ रहा है बिटू? यस सर। कैलकुलेट करके मुझे बताइए कितना होगा, उसके बाद न्यूमेरिकल करेंगे हम।
एवरीवन S2 S21 आ गया सबका. ध्यान से देखना इधर. ओवर द पीरियड ऑफ U1 एंड UT टू ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन प्रोडक्ट क्या होता है, प्रॉपर्टीज टू क्या होता है, cos ओमेगा सिटी एंड sin ओमेगा सिटी क्या हुआ था चरित्र, जीरो. अब यहां से देखना S21 U1 इंटीग्रेशन ओवर द पीरियड ऑफ टी सदत U1 square t dt क्या होगा वैल्यू, वन सर, वन. तो क्या S21 इज इक्वल टू स्क्वायर इंटीग्रेटर ऑफ 0 टू t S2 t U1 t dt आ गया बेटू. यस सर. हाँ, इक्वेशन इसका नाम दे दीजिए, कोई इक्वेशन दे दीजिए अपने हिसाब से नंबर, क्योंकि तो मैं अलग अलग क्लास में ले रहा हूं इसलिए हर में नंबर नहीं दे रहा हूं. अब ध्यान से देखना इस इक्वेशन से S2 t is equal to S2 1 U2 t plus S2 2 U2 t. यहां से मैं इस इक्वेशन को U2 निकालना है ना, U2 t, इसलिए मैं S2 2 U2 t को यहां रख लिया हूं और इधर ले आऊंगा, इसका माइनस हो जाएगा बेटू, होगा कि नहीं होगा, S2 t minus S3 1 U1 t होगा या नहीं होगा, ये पहले बताओ सदर. यस सर, होगा सर. लिख रहे हो ना? यस सर, यस सर. So now again squaring and integrating both side period of period t, तो हमारा S22 निकल जाएगा और यहां से U2T निकल जाएगा. सॉरी, सो इसको लिख लीजिए अच्छे से, फिर मैं आगे बताता हूं. सो राइट डाउन S22 is equal to integration of 0 to t S2 t minus S2 1 U1 t का whole square dt का over the period जो है square root of, and U2 t is equal to 1 by S2 t minus S2 1 U1 t. तो ये दो वैल्यूज हैं जो आपके S22 and U2 t के फॉर्म में आएगा, राइट. तो ग्राम स्मिथ प्रोसीजर का जो सिग्नल है S2 t S22 एंड ऑर्थोनॉर्मल सिग्नल जो है U2 t, वो ये दोनों सिग्नल्स आएंगे, राइट. इसका इक्वेशन नंबर दे दीजिए कुछ, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट. This is step टू. स्टेप वन में मैंने फाइंड आउट किया S11, इसमें फाइंड आउट किया S22, S1 पहले वाले क्वेश्चन में फाइंड आउट किया U1 t, इस क्वेश्चन में फाइंड आउट किया U2 t. मैक्सिमम जो गेट और किसी भी कंपटीशन एग्जाम में या जनरल जो अप्लाई होता है वो यही दोनों तक होते हैं, बट एज फॉर द एमटेक और रिसर्च PhD रिसर्च हमें n वैल्यू तक निकालने होते हैं. सो एन वैल्यू तो मैं कैसे निकलता है वो मैं बताऊंगा अभी स्टेप 3 एंड स्टेप 4 में, बट इन दोनों इक्वेशन होने के बाद हम थोड़ा सा एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं, इससे आपको बहुत बहुत
बहुत थोड़ा सा कंसेप्ट का एप्लीकेशंस कैसे करते हैं वो पता चलेगा, राइट। यहां तक सबको हो गया? रोल नंबर सिक्स, रोल नंबर सिक्स बिटू, रोल नंबर सिक्स, रोल नंबर सिक्स, सेवन सर प्रेजेंटेशन नहीं दिख रही। रोल नंबर सेवन, रोल नंबर सेवन, रोल नंबर एट, सर प्रेजेंटेशन नहीं दिख रही। प्रेजेंटेशन नहीं दिख रही आपको? नो सर। क्या बात कर रहे हो, प्रेजेंटेशन को नहीं दिखेगी? किसको नहीं दिख रही है प्रेजेंटेशन यार? प्रेजेंटेशन क्यों नहीं दिख रही है? रोल नंबर एट, हाँ इंटरनेट का प्रॉब्लम होगा, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी, आज तो मैं इसलिए लिख नहीं रहा हूँ कि कुछ प्रॉब्लम हो आपको। यस सर, शेयर कर रहा हूँ। एट, यस सर, आपको स्क्रीन दिख रही है बेटू? यस सर। क्या नाम है आपका? नीना वर्मा। नीना, आपको यहाँ तक समझ में आ गया S22 और U22 कैसे निकालेंगे? यस सर। ओके, सो राइट डाउन, अभी हम तीसरा फोर्थ स्टेप बाद में करेंगे। पहला लिखिए इक्वेशन, एक लिखिए, फाइंड द एक्सप्रेस द फॉलोइंग फंक्शन, ये वाला क्वेश्चन, एक्सप्रेस द फॉलोइंग फंक्शन इन टर्म्स ऑफ ऑर्थो नॉर्मल फंक्शन। In terms of orthonormal function, okay, चलिए सॉल्व कीजिए। नीचे में ध्यान से देखिएगा बेटू, ये 4 है वैल्यू S1T का और ये वैल्यू T/2 तक है बेटू, T/2 तक, और ये वैल्यू है 0 से लेके T तक S2T। ओ सॉरी, यहां पे लिख लीजिएगा बेटू S22, ये है S1T और ये है S2T, प्लीज इसको करेक्ट कर लीजिए S2T। Excuse me, sir. हाँ बोलिए मैम। सर आप प्लीज थोड़ा अगर जल्दी से वो स्टेप थर्ड और फोर्थ रिपीट कर देंगे, क्योंकि मेरा कनेक्शन कट गया था तो मैं उन्हें सुन नहीं पाई। फोर्थ नहीं बताया हूँ मैं, सिर्फ सेकंड बताया हूँ अभी। अच्छा अच्छा, ओके थैंक यू। अभी टू तक बताने के बाद हम न्यूमेरिकल कर रहे हैं, क्योंकि उससे आपको थोड़ा सा सिर्फ थ्योरी पढ़ने से कोई प्रॉब्लम, मतलब कोई मतलब नहीं है ना। ओके सर, पहले ये कर लीजिए आप, एक क्वेश्चन सॉल्व कीजिए पहले।
आपको क्या निकालना है इक्वेशन में, पहले एस वन टी के लिए क्या क्या इक्वेशन क्या क्या वैल्यूज आएगी, रोल नंबर नाइन, रोल नंबर नाइन बेटू, रोल नंबर नाइन, रोल नंबर टेन। सर एक तो जो हमें एम्पलीट्यूड देके है फोर तक, सर अप टू द इंटीग्रेशन ऑफ, पहले एस वन टी के लिए क्या क्या वैल्यू निकलेगी ये पहले बता दीजिए आप, बाकी छोड़िए। एस वन टी है ना, तो एस वन टी के लिए क्या क्या निकलेगा रिलेशन में, क्या क्या निकाला था आपने मैथमेटिक्स में, देखिए क्या क्या प्रूफ किया है आपने बेटू। नहीं दिख रहा है सर, एस वन वन निकाला था ना। हाँ एस वन वन, और दूसरा क्या निकालना पड़ेगा, एस वन वन के बाद क्या निकालते हैं, अभी तो पढ़ा है इसलिए मैं नोएडा यू वन ऑफ यू यू वन टी है ना। यस सर। हाँ निकालिए अब, इसलिए तो पहले ही मैंने कर दिया कि कल कल जाके फिर प्रॉब्लम ना हो ना। क्या निकला रोल नंबर 11, एस वन पहले एस टू टू छोड़ो, पहले एस वन वन क्या आया रोल नंबर 11। हेलो सर। हाँ बेटा बताइए एस वन वन क्या वैल्यू आया बेटू। सर एस वन वन का टू रूट टी। टू रूट टी, अच्छा रोल नंबर 12 क्या है एस वन वन का वैल्यू। रोल नंबर 12 फोर सर, फोर आया, वेरी गुड, सबको अलग लग रहा है। रोल नंबर 13 क्या आया, रोल नंबर 13 क्या वैल्यू आया, टू बाय रूट टी। क्या बेटू सर, टू बाय रूट टी, टू बाय रूट टू, एस वन वन, इट्स नॉट रूट टू बाय रूट टी। यस सर बेटा, एस वन वन का वैल्यू बोल रहा हूँ बेटा। अच्छा रोल नंबर 14 एस वन वन का वैल्यू क्या आया, फोर सर, फोर आया, वेरी गुड। रोल नंबर 16 रोल नंबर 16 ये 16 है कौन भाई। रोल नंबर 17 यस सर, फोर, फोर आया, रोल नंबर 18 क्या आया सर, टू रूट टू इंटू रूट टी, टू रूट टू इंटू रूट टी, इसे बोलाओ टू रूट टू टू और टी, टू रूट टू इंटू यानी रूट एट टी आया, रूट एट टी। यस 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 सर, यस वेरी गुड, हाँ वेरी गुड, ओनली यू आर करेक्ट। रोल नंबर 1, रोल नंबर 1 सर, टू रूट टू रूट, अब तो आ जाएगा सबको। रोल नंबर 2, रोल नंबर 2
क्या फंक्शन, क्या प्रॉब्लम है तुम यार, एमटेक के स्टूडेंट हो कि क्या हो तुम लोग, समझ नहीं आ रहा है मुझे। रोल नंबर थ्री, रोल नंबर थ्री, नेटवर्क प्रॉब्लम है? नो सर। हाँ क्या यार, हेलो रोल नंबर थ्री, टू नहीं आवाज आ रही है। रोल नंबर फोर, रोल नंबर फोर, रोल नंबर फाइव, रोल नंबर फाइव, रोल नंबर सिक्स। सर प्रेजेंटेशन ही नहीं दिख रही है, क्वेश्चन भी नहीं है उस पे। अच्छा आप, क्या नाम है आपका? सर मुर्तजा। अच्छा आपके यहाँ प्रॉब्लम होगी। रोल नंबर सेवन, रोल नंबर सेवन, वेरी बैड। रोल नंबर एट, रोल नंबर एट, आवाज आ रही है आपको क्लियर? मेरा प्रेजेंटेशन दिख रहा है एकदम क्लियर? यस सर। हाँ तो एस वन वन का वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे बताइए सबको, क्या नाम है आपका? नीना वर्मा। हाँ नीना, सबको बताओ आप एस वन वन का वैल्यू कैसे निकालेंगे? एस वन का वैल्यू कैसे निकलेगा? एस वन का वैल्यू कहां से निकलेगा? यहां से, एस वन स्क्वायर टी डी टी, ये वाला। एस वन का वैल्यू कहां से निकलेगा? यहां पे। रोल नंबर ट्वेल्व, रोल नंबर ट्वेल्व, यस सर। हाँ क्या नाम है? सर सबा। सबा देखो S11 का वैल्यू क्या है यहाँ से निकलेगा बेटू? सर इंटीग्रेशन ऑफ 0 टू t S1 स्क्वायर t ऑफ dt होल स्क्वायर। तो S1t का वैल्यू क्या था इक्वेशन में? सर उसमें गिवन है सर S1t का एम्पलीट्यूड क्या दिया हुआ है? सर 4 गिवन है। तो 4, तो 4 का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे? यस सर, यस सर। तो सर वो फिर वो 16 बाहर निकालेंगे। इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ होगा सर? 0 to t/2। हाँ ये देखना है, इसलिए सबने गलती किया। आपको जो इक्वेशन दिया हो ना, जो इक्वेशन दिख रहा हो, जो दिया हो वैल्यू, उसी को पुट अप करना पड़ता है, इसलिए 0 to t/2 होगा। तो ये क्या हो जाएगा? 0 to t/2 16 t/2। यस सर, राइट। डी टी का टी आ जाएगा तो 16 t/2 हो जाएगा। तो स्क्वायर रूट ऑफ 80 आ जाएगा, है ना? एस वन वन। और यू वन टी का वैल्यू क्या होगा? आईओसी, आईओसी रोल, आईओसी यू वन टी का वैल्यू क्या होगा? आईओसी आवाज आ रही है मेरी? बेटू इतना अच्छा से तो कोई नहीं बताएगा, इतना रुक रुक के। आईओसी आवाज आ रही है तुम्हें? वेरी गुड। रोल नंबर 16, एंड प्लीज आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर योर इंटरनेट कनेक्शन, आई एम नॉट एबल टू रिस्पॉन्ड, राइट? क्योंकि आपको यू नो दैट इन द करेंट कंडीशन हमें ऑनलाइन ही क्लास लेनी है, तो प्लीज आप अपना इंटरनेट कनेक्शन अच्छे, जो भी अच्छे सब्सक्राइबर, जो भी एनएसपी है, नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर है, जो अच्छा इंटरनेट है आपके एरिया में, उससे इंटरनेट कनेक्शन लें, राइट? ब्रॉडबैंड ले लें, अदरवाइज उसकी कोई मतलब सॉल्यूशन नहीं है बेटा, है ना? कि आप बोलेंगे ये नहीं आ रहा है, मैं शेयर कर दूंगा, कोई मतलब नहीं है यार। इंटरनेट पर तो रिसोर्सेज की कमी है क्या? मेरे से तो, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, इतने अच्छे अच्छे बंदे लोग हैं जिनके रिसोर्सेज हैं, क्या हम पढ़ते हैं? नहीं पढ़ते, राइट? सो जो क्लास में हो जाती है वो अलग बात होती है। रोल नंबर 17, यस सर, यू वन टी का वैल्यू क्या आएगा बेटू? सर 2√2t, स्क्वायर रूट ऑफ 2t, राइट? वेरी गुड। So, कैसे निकाला आपने? U1t is equal to S1t by S1t upon S11. तो क्या जो मैंने पढ़ाया वो वही सेम यूज किया यहाँ पे ना बेटू, जो मैंने पढ़ाया? Yes, और जो तो S1t का वैल्यू आ गया 4 एंड S11 yes, का वैल्यू आ गया स्क्वायर रूट ऑफ 80। तो दोनों को डिवाइड करेंगे तो वैल्यू हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 2/2। क्लियर? यस सर। ओके नाउ S22 का भी वैल्यू निकाल सकते हैं।
मैं अभी बताऊंगा नहीं, आप लोग को कैलकुलेट करना है एस टू टू का वैल्यू, और किस चीज का वैल्यू निकालेंगे एस टू टू का वैल्यू के साथ साथ क्या निकालेंगे हम U2 का वैल्यू यहां से निकालेंगे, इंटीग्रेशन ऑफ 0 टू टी बाई टू एस टू टू माइनस एस टू वन यू वन टी का होल स्क्वायर डी टी का पावर हाफ, राइट मिटू? निकालेंगे कि नहीं निकालेंगे? हाँ चरित्र, चरित्र तिवारी, हाँ मिटू, ये एस टू टू यहीं से निकालेंगे ना? यस सर। और एस टू टी का जो वैल्यू निकालेंगे वो ये वैल्यू इंटीग्रेशन कहां से कहां होगा बिटू? सर एक मिनट, तो जीरो से टी तक होगा सर। जीरो से टी होगा, ध्यान से देखना। पहले तो तुम्हें निकालना है अंदर का वैल्यू एस टू वन यू वन टी, पहले वो निकाल लो एस टू टी। सर मेरा, सर एक मिनट सर, मेरा एस वन वन आ गया टू रूट टू इंटू रूट टी, यू वन टी आ गया रूट टू बाई टी, यहाँ तक होगा सर। हाँ अब ये बताइए एस टू टू निकालने के लिए एस टू टी तो पता है हमें, एस टू टी का वैल्यू क्या है टू है ना? यस सर। और अंदर का वैल्यू है माइनस एस टू वन यू वन टी, तो एस टू वन यू वन टी निकालना पड़ेगा पहले मुझे, है ना? Yes. तो एस टू तो हमें एस टू वन और यू वन टी कैसे निकालेंगे वो थोड़ा देखिए, दिस इज रियली इंपॉर्टेंट। कौन बताएगा मुझे? कैलकुलेट तो बाद में भी करेंगे बट कॉन्सेप्ट कौन बताएगा? सर जो आपने हमें S22 दिखाया ऑलरेडी उस वाली इक्वेशन में फ्रॉम जीरो टू टी एस टू ऑफ टी माइनस एस टू यू वन ऑफ टी स्क्वायर डी टी अंडर रूट, उससे एस टू टू आ जाएगा। और जो फिर यू टू ऑफ टी है उस वो भी आपने गिवन बोला कि वो वन बाय एस टू टू जो इक्वेशन में गिवन है उससे इक्वेशन दिया है, राइट? हाँ एकदम सही, वही इक्वेशन पुट करेंगे। लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिक होगा बेटा, ध्यान से देखना। पहला जो इक्वेशन है वो है आपका जीरो टू टी बाई टू, है ना बेटू? और दूसरा इक्वेशन है आपका जो टू ये जीरो टू टी, है ना जीरो टू टी। तो ध्यान से देखना पड़ेगा कि किस कंडीशन में एस टू वन जो है होगा या नहीं होगा, वो आपको देखना पड़ेगा। या होगा तो कितना माइनस होगा पॉजिटिव होगा वो थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दोनों एक दूसरे से क्या है ऑर्थो नॉर्मलिटी से जुड़े हुए हैं ना। तो आप कैलकुलेट कीजिए, बहुत ईजी है, मतलब ज्यादा वो भी नहीं करना है, मतलब सोचना भी नहीं है। बट आप जो इक्वेशन दिया है उसमें थोड़ा पुट अप करके देखिए। तो एस टू टू, तो मुझे लगता है कि सबको एस टू टू का भी वैल्यू निकाल लेंगे और यू टू टू का भी वैल्यू निकाल लेंगे। यू टू टू का छोड़िए बाद में, पहले एस टू टू का वैल्यू निकालने का ट्राई कीजिए थोड़ा। कौन बताएगा मुझे? इतने बच्चे लेफ्ट कर गए पता नहीं क्यों। हाँ तो चरित्र, सभा अनम्यूट करो, रोल नंबर 10। यस सर, यस सर। ध्यान से देखना, मैं बहुत अच्छा बता रहा हूँ कॉन्सेप्ट।
एस वन टी का जो वैल्यू है एम्पलीट्यूड है 4, राइट? यस सर। जा रहा है वो टी बाई टू तक जा रहा है, राइट? हम्म। दूसरा एस टू टी का वैल्यू कहां तक जा रहा है? टू से टी तक है और टी तक। तो ये बताओ जीरो टू टी बाई टू, जीरो टू टी बाई टू, यस सर, एस टू टी और एस वन टी यू वन टी है ना, एस टू वन मतलब टू का वन पे रिफ्लेक्शन क्या होगा? जीरो टू टी बाई टू बोलना क्या होगा, ध्यान से सोचना। सर जीरो टू टी बाई टू सर हाफ ऑफ हाफ इसका होगा। देखो ध्यान से देखना, हाफ नहीं, फोर, यहाँ फोर है, यहाँ टू है, है ना? जी जी सर समझ। तो आएगा ही नहीं ना वो वैल्यू, तो आएगा ही नहीं, तो वहां से स्टार्ट कहां से होगा? टी बाई टू से टी तक, एस टू टी वाला। हाँ चरित्र, चरित्र अनम्यूट करो बेटा। यस सर। हाँ एस वन टी का वैल्यू देखो और एस टू टी का वैल्यू देखो और ध्यान से सोचो कि एस टू वन यू वन टी का वैल्यू क्या होगा। एस टू वन मतलब क्या? दूसरे का पहले के साथ और पहला का ऑर्थोनॉर्मल का प्रोडक्ट है ना। तो दोनों को ध्यान से देखना, पहला एस वन टू टी जो है, एस वन टी जो है वो वैल्यू है फोर तक, लेकिन एस टू टी तक वैल्यू है टू तक ही वैल्यू है। तो जो ऊपर वाला वैल्यू है वो लाइज ही नहीं कर रहा, दोनों को प्रोडक्ट करेंगे जीरो तो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, राइट? तो वो वैल्यू कहां से जीरो नहीं होगा? फ्रॉम टी बाई टू से लेके टी तक, टी बाई टू से लेके टी तक जीरो नहीं होगा, बाकी में वो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा? क्योंकि पहला एस वन टी का जो एम्पलीट्यूड है फोर और एस वन एस टू टी का जो वैल्यू है वो है टू। तो जीरो टू टी बाई टू तक कुछ पोजिशन तक, टी बाई टू पोजिशन तक वो वैल्यू टू जो एम्पलीट्यूड है टू से फोर तक वो जीरो ही रहेगा, राइट? तो दोनों मल्टीप्लाई होके जीरो बनेगा। सो राइट डाउन, चलो मैं लिखाता हूं सबको, प्लीज राइट डाउन। एस टू टू इज इक्वल टू इंटीग्रेशन टी बाई टू से टी, टी बाई टू से टी, ब्रैकेट में मीडियम ब्रैकेट ले लो, एस टू टी माइनस एस टू वन यू वन टी का होल स्क्वायर डी टी, का होल स्क्वायर डी टी और पूरे का स्क्वायर रूट या पावर हाफ लिख लो। तो ध्यान से देखना, एस टू वन यू वन टी, एस टू वन एंड यू वन टी, टी बाई टू से लेके टी तक क्या होगा? जीरो। टी बाई टू से लेके टी तक जीरो, तो वैल्यू क्या बचा? टी बाई टू से लेके टी तक जीरो क्यों है? क्योंकि वहां पे सिर्फ एस टू टी है, एस टू वन और यू वन टी जो मिलके है वो जीरो बनेगा। सो वैल्यू इज इंटीग्रेशन ऑफ टी बाई टू से लेके टी एस टू टी का होल स्क्वायर डी टी। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ योर एस टू टू, दिस इज द वैल्यू ऑफ एस टू टू, राइट? हाँ चरित, क्लियर हुआ या नहीं हुआ ये पहले बताओ। सर एक चीज पूछनी है सर। हाँ बोलो बेटा बोलो। सर ये इंटीग्रेशन जीरो से टी क्यों नहीं हो रहा है? हाँ इंटीग्रेशन जीरो से टी ही हो रहा है, ध्यान से देखना। लिखो जो भी इंटीग्रेशन अपना था जीरो टू टी, कोई क्लियर, कोई प्रॉब्लम है जीरो टू टी में? बेटू जीरो टू टी रख लेता हूं, कोई प्रॉब्लम है? नो सर नहीं प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं, वेरी गुड। अब आगे का जो अपना एस टू टी है वो किस पे डिपेंड कर रहा है बेटू? एस टू वन एंड यू वन टी पे डिपेंड कर रहा है, कर रहा है या नहीं कर रहा है ये बताइए आप। एस टू वन यू वन टी है या नहीं है ये पहले बताइए। यस सर है, यानी दूसरा जो एस टू है वो पहले वाले फंक्शन पे डिपेंड कर रहा है, कर रहा है या नहीं कर रहा है? यस सर। और ऑर्थोनॉर्मल भी फंक्शन क्या है अपना? पहला यू वन टी है कि नहीं, पहले ये बताओ ना, क्लियर बताओ। यस सर है, यानी दो ये जो एस टू टी है वो डिपेंड कर रहा है एक दूसरे इक्वेशन पे डिपेंड कर रहा है, पक्का? यस सर कर रहा है,
तो जब ऑर्थोनॉर्मलिटी जब एक दूसरे के साथ रिलेशन देखेंगे तो एक एम्पलीट्यूड फोर है लेकिन वो लाइज कर रहा है टी बाई टू तक, ठीक है बेटू? यस सर। और दूसरा वैल्यू हम क्या निकाल रहे हैं, एस टू टू, एस टू टू मतलब एस टू का टू के साथ ही ऑर्थोनॉर्मलिटी निकाल रहे हैं, दूसरे का दूसरे के साथ ही। तो ये बताइए जो टी वाई टू से पहले, टी वाई टू से पहले, टी वाई टू से पहले आपका टू टू फोर एम्पलीट्यूड में एस टू टू एग्जिस्ट कर रहा है? टू टू फोर एम्पलीट्यूड में एस टू टू एग्जिट कर रहा है जीरो टू टी? कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये बताओ ना। देखो एक का एम्पलीट्यूड फोर है, एक का एम्पलीट्यूड टू है, यानी जीरो टू टी बाई, जीरो टू टी बाई टू में उस एम्पलीट्यूड तक एग्जिस्ट ही नहीं हो रहा है। यस सर। तो उसका प्रोडक्ट क्या होगा? जीरो होगा। इसलिए एस टू टू का जो वैल्यू है, अभी मैं समझा रहा हूं फिर मैं आपको पूरा सॉल्व करके दूंगा। दैट मीन्स एस टू टू का वैल्यू जो है उस पीरियड में जीरो टू टी बाई टू में क्या हो जाएगा? राइट, किसके लिए? टू टू फोर एम्पलीट्यूड के लिए। सो डायरेक्टली मैंने लिखा है टी बाई टू, एस टू टू है, एस टू का टू के साथ ही जो इंडिकेशन होगा वो टी बाई टू से लेके टी एस टू टू। देखो अब इसमें इधर क्या है, सिर्फ बचा हुआ है एस टू टू निकाल रहा है बेटा, तो एस टू का एक्सप्रेशन सिर्फ क्या बचा अभी हमारे पास इधर, एस टू टू का होल स्क्वायर डी टी। राइट, चलिए। यस सर। हाँ, कुछ नहीं करो, दूसरा एस टू टू में जो इक्वेशन है ना, एस टू वन यू वन टू, इसको जीरो करो फॉर द पीरियड जो हमारा, कौन सा पीरियड है ये, इसके लिए जीरो टू टी वाई टू के लिए जो है हमारा जीरो हो गया। तो डायरेक्टली जो एस टू टू का वैल्यू आया वो आएगा स्क्वायर रूट ऑफ टू टी, स्क्वायर रूट ऑफ टू टी। राइट, यू टू टी का वैल्यू आपको निकाल के देना है मुझे इन नेक्स्ट क्लास। राइट, थोड़ा सा हम आगे पढ़ लें, अदरवाइज इज वेरी टफ। तो कोई बात नहीं, एस टू टू नहीं समझ में आया फिर से हम कैलकुलेट करेंगे, और नहीं तो आपको घर पे थोड़ा सॉल्व करना है इस चीज को थोड़ा समझ के। यदि आप नहीं कैलकुलेट कर पाएंगे तो हम नेक्स्ट क्लास में फिर से करेंगे। पहले हम आज चलते हैं आज के एजेंडा की तरफ, जो नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ओके, सो ये बता दीजिए आप यू वन टी और एस वन S21 क्या निकाल सकते हैं, S11 एंड UNT, ये तो निकाल सकते हैं ना बेटू, S11 एंड UNT। यस सर। आपको निकाल सकते हैं, वेरी गुड। अभी दूसरा जो है वो भी निकाल लेंगे नेक्स्ट, मैं एक बार फिर से आपको रिपीट करूंगा थोड़ा सा, ये सबसे ज्यादा जो है। हाँ बोलो बेटू। सर S22 आ गया सर, रूट टू टी आ गया। हाँ हाँ, तुम्हें आ गया ना, सबको निकालना है ना। यस, है ना। ओके, तो और यदि आप ऐसे भी करना चाहेंगे तो भी निकाल सकते हैं, मतलब यदि तुम कैलकुलेट भी करना चाहोगे तो भी निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। राइट, जिसको निकल गया अच्छी बात है, नहीं निकला कोई बात नहीं, हम फिर से वो करेंगे। तो एवरीवन इन अंडरस्टूड कि एस टू टू का वैल्यू क्या होता है और यू टू टू का वैल्यू क्या होता है। नाउ रोल नंबर वन, जैसे मैंने अभी तक क्या किया था बेटू, रोल नंबर वन, रोल नंबर वन है कोई? अब नेटवर्क नहीं होगा किसी का, तो चलिए मैं कोई बात नहीं, एक मिनट, मैं जिसका नाम लूंगा मुर्तजा वही। यस सर। अभी तक समझ में आया बेटू? सर प्रेजेंटेशन ही नहीं दिख रही थी मुझे। अच्छा, तुम्हें प्रेजेंटेशन ही नहीं दिख रही है, चलो मैं तुम्हें शेयर कर दूंगा अभी, लेकिन सबको दिख रही है। वंशिका शर्मा, वंशिका बेटा अभी तक क्लियर हुआ? यस सर। ओके, सो वंशिका अभी, हाँ बोलो बोलो सर। यू टू टी जब हम निकालेंगे तो उसमें हम एस टू वन यू वन टी जीरो पुट कर देंगे, एंड आंसर विल बी टू अपॉन अंडर टू टी। हाँ, अंडर स्कोर टू आई टी आएगा, बट ठीक है वो उसमें बात नहीं, अभी मैं बताऊंगा। अभी जो वैल्यू पहले हम निकालेंगे बेटू एस टू वन यू वन टी का वैल्यू निकालेंगे जीरो टू टी, वो ओके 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 वो वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे। okay, okay. का है, राइट? Yes, sir. Yes, sir. है, हाँ, तो डायरेक्टली पुट कर देंगे।
अच्छा बंशिका बताइए स्टेप थ्री में क्या करेंगे, स्टेप वन में क्या किया था? ऑल कोएफिशिएंट इक्वल टू जीरो एक्सेप्ट एस वन वन, वेरी गुड। दूसरे में एस टू वन एंड एस टू थ्री, तीसरे में क्या करूंगा बेटू वो लिख लो, स्टेप थ्री इन इक्वेशन थ्री, स्टेट इक्वेशन थ्री जो किसी को दिक्कत हो रहा होगा बाद में वीडियो को देखोगे, दिस इज इक्वेशन थ्री, दिस इज इक्वेशन थ्री, इन इक्वेशन थ्री ये थोड़ा सा कर लोगे ना बाकी चीजें बहुत इजी हैं, और यू आर लर्निंग द एडवांस कम्युनिकेशन सिस्टम तो इसका देखना क्या, मैं बहुत अच्छा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बताऊंगा कि कैसे मॉडल सेल स्कीम आया, कैसे एक दूसरे से सिम्बॉल रिप्रेजेंट हुए, मतलब इट्स रियली यू नो आपको रिलेट करने में बहुत अच्छा लगेगा, फास्ट लगेगा, मतलब सिर्फ हम यू आर नॉट इन बीटेक कि हम सीधे वही से स्टार्ट करें सिंपल कि हाँ ये एसके होता है पीएसके होता है, नहीं, यू नो द बेसिक्स इसके पीछे है क्या। तो इसके पीछे क्या है बेटा, इन इक्वेशन थर्ड सेट ऑल कोएफिशिएंट टू जीरो एक्सेप्ट फॉर थ्री टर्म्स, तो सबको जीरो कर दीजिए एंड एक्सेप्ट फॉर थ्री टर्म्स, उसमें फर्स्ट एक्सेप्ट फर्स्ट टू टर्म्स, उसमें एक्सेप्ट फर्स्ट फर्स्ट टर्म्स, राइट। तो इक्वेशन फर्स्ट म्यूट कर लो बेटा, आवाज बहुत आ रही है। फर्स्ट में इक्वेशन फर्स्ट में ऑल कोएफिशिएंट इक्वल टू जीरो एक्सेप्ट फर्स्ट टर्म्स, इक्वेशन टू में सेट ऑल कोएफिशिएंट इक्वल टू जीरो एक्सेप्ट टू टर्म्स, एंड इन इक्वेशन थर्ड सेट ऑल कोएफिशिएंट टू जीरो एक्सेप्ट फर्स्ट थ्री टर्म्स, राइट। सो फर्स्ट थ्री टर्म्स को जब मैं वो करूंगा तो मुझे मिल जाएगा एस थ्री टी इक्वल टू एस थ्री वन टी प्लस एस थ्री टू यू टू टी प्लस एस थ्री थ्री यू थ्री टी। अब इसमें क्या निकालूंगा वंशिका, मैं कौन सा वैल्यू निकालूंगा and U3T, right? And U3T, yes sir. Very good, fantastic. So again, very good. हम S3 and U3T निकालना चाह रहे हैं, तो हम फिर से क्या करते थे वंशिका? Second terms क्या करते थे? Multiplying both side. Multiply both side and integrate over the period. By U1T and integration of the period T. तो निकाल लीजिए, दोनों तरफ multiply कर दीजिए U1T का, और उसके बाद integrate over the period T कर दीजिए। ये ऐसा इसलिए करते थे U1T का कि स्क्वायर रूट ऑफ U1 स्क्वायर T जो होता है इक्वल टू 1, यदि U2T से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, कौन सा टर्म 1 होगा वंशिका? U2T से मल्टीप्लाई, यदि U1T एंड U2T से मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं बेटू? सर ताकि हम वैल्यूज फाइंड कर सके नहीं, ये कांसेप्ट है, नहीं नहीं ध्यान से कि जब U1 U1T से मल्टीप्लाई होगा तो U1 स्क्वायर T dt होगा, सर उससे 1 हो जाएगा, और जहां पे U2T रहा होगा उससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, वेरी गुड। सो दिस इज द मेन कॉन्सेप्ट, एंड नाउ मल्टीप्लाइंग बोथ साइड, प्लीज लिखते जाइए इसको अच्छे से। सो नाउ मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय U2T एंड ओवर द पीरियड, इंटीग्रेट ओवर द पीरियड T, तो आपको S3 2 निकल गया, S3 1 निकल गया, सो नाउ वी आर एबल टू कैलकुलेट S3 3 U3T इक्वल टू S3T माइनस S3 1 U1T माइनस S3 2 U2T, राइट, जो मैंने पहले निकाला हुआ है पहले लास्ट वाले इक्वेशन में, राइट। सो नाउ अगेन स्क्वायरिंग ऑफ एंड इंटीग्रेशन ओवर द पीरियड T, नाउ स्क्वायरिंग एंड इंटीग्रेशन ऑफ द पीरियड T, तो मुझे मिल जाएगा S3 3 स्क्वायर U3 स्क्वायर T dt इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ 0 टू T S3 T माइनस S3 1 U1T माइनस S3 T U2T का होल स्क्वायर dt। तो इन दोनों क्वेश्चन को बहुत अच्छे से लिख लीजिए, S3 3 एंड U3T। बेसिक जो आपको कॉन्सेप्ट समझना है वो अप टू 2 तक समझना है, S2 2 एंड U2T, S11 and U1T, क्योंकि जो मैक्सिमम गेट के एग्जाम में या IAS के एग्जाम में या नेट के एग्जाम में हमेशा एक क्वेश्चन होता है ऑर्थोनॉर्मलिटी एंड ऑर्थोनॉर्मलिटी के साथ, एंड वो लेकिन इतना लंबा 3 तक पूछेंगे नहीं, वो मैक्सिमम यदि ES का एग्जाम दे रहे हैं तो 2 तक, और बाकी यदि 2 नंबर का क्वेश्चन है तो 2 तक पूछते हैं, यदि 1 नंबर का क्वेश्चन है तो वो 1 S11 या U1T तक पूछते हैं। बट आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि हाउ द ग्राम स्मिथ प्रोसीजर्स कैन बी इक्वेशंस कैन बी सॉल्व टू ऑप्टिमाइज द वैल्यूज, राइट। सो होपफुली यू अंडरस्टूड द वैल्यू, यू कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ S3 3 एंड U3T। सो दिस प्लीज बॉक्स में इसको डाल लो, दिस बॉक्स में कैलकुलेट करके डाल लो, S3 3
एंड यू थ्री टी का वैल्यू, एस थ्री थ्री एंड यू थ्री टी का वैल्यू, राइट। सो मैंने फिर से बताया आपको प्रैक्टिस जो करना है और जो मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, 5-10 क्वेश्चन करवाऊंगा अभी मैं, वो सारे डिपेंड करते हैं और सॉल्व करना चाहिए अप टू S2T, S22 and U1, U2T and S11 and U1T। थ्री तक कर पाए बहुत अच्छी बात है, बट मुझे ये करना इसलिए है क्योंकि मुझे एक रूल निकालना है। यहां तक सही है एवरीवन? सो नाउ वी विल प्रोसीड फॉर फाइनल स्टेप्स। चलो आगे, रोल नंबर वन वंशिका, यहां तक सही है? यस सर। ओके आयुषी, यहां तक समझ में आ गया? स्लाइड बिल्कुल नहीं दिख रही सर, वही मैं बाद में करूंगी। आप मोबाइल से देख रहे हो ना, कोई बात नहीं, मैं इसलिए स्लाइड इस बार अच्छे से बनाया हूँ जिससे कि आपको पूरा क्लियर हो जाए। मैं शेयर जब करूंगा तो ये आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, राइट। बट वो इंटरनेट में आपकी भी प्रॉब्लम नहीं है, मैं ना मेरी प्रॉब्लम है क्योंकि हमें तो क्लास लेनी है ना। एक्चुअली पता क्या, हमने वाईफाई करवाया उसके बावजूद भी। सो रोल नंबर चरित्र, यहाँ तक क्लियर है? यस सर। शेफाली, यहाँ तक सही है? यस सर। सवा? यस सर। फरा? एक मैं पूछ लेता हूं, नायरा, यहां तक क्लियर है बिटू कंसेप्ट? यहां तक क्लियर है कंसेप्ट? सो वी विल प्रोसीड फर्दर। तो यहां तक क्लियर है बिटू? ओके यस सर। लेट आई प्रोसीड। जी सर, श्योर सर। तो एंड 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 नंबर के लिए निकालिए बेटू। So, okay, so let I proceed further, Betu. Okay, so now step four. The procedure is continuous till all the n equations are used. The procedure is continuous till all the n equations are used and hence n orthonormal function is u1t u2t dot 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 unt can be calculated, right? So through aap abhi to main u1t u2t and u3t ka to bata diya aapko, but you can continue up to u1t and through this way you are able to calculate up to unt. सो इम्पोर्टेंट एक कॉन्सेप्ट लिख लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, एंड यही क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है वन मार्क्स में। सो राइट डाउन, इफ देयर आर एन नंबर ऑफ फंक्शंस, इफ देयर आर एन फंक्शंस दैट इज, इफ देयर आर एन फंक्शन दैट इज एस वन टी एस टू टी डॉट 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 एस एन टी बट ओनली एम ऑफ देम आर इंडिपेंडेंट, बट only m of them are independent, but only m of them are independent, then above procedures generates m. So n mein bol raha hai ki m independent hai, to m should be kya hoga beto, less than equal to n, hamesha yaad rakhiyega, m n se zyada nahi ho sakta, ya to equal ho sakta hai
इंडिपेंडेंट जो नेचर का हो सकता है वो इक्वल टू हो सकता है या उससे कम हो सकता है. सो इफ देयर आर एन एन फंक्शंस दैट इज एस वन टी एस टू टी डॉट डॉट एस एन टी बट ओनली एम ऑफ देम आर इंडिपेंडेंट देन एवर प्रोसीजर्स जनरेट्स एम लेस देन इक्वल टू एन ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन इन टर्म्स ऑफ विच m less than equal to n orthonormal functions in terms of which we shall be able to express all n functions in terms of which we shall be able to express all n functions right. So this is the entire concept related to Gram-Schmidt procedures. Now from next class we will solve the questions, right, 4-5 questions on the basis of this. Once we will able to solve the different types of problem, then how this Gram-Schmidt procedures is related to modulation schemes, I will explain. Okay, so hopefully you understood. Sir, sir, मुझे एक चीज पूछनी थी आपसे. सर, जो हमारे फिर एग्जाम्स आएंगे ना, जो सर हमारे माइनर्स होंगे, सर जितना आप हमें पढ़ा रहे हैं, जो कंसेप्ट वगैरह दे रहे हैं, जिस तरीके से आप हमें पढ़ा रहे हैं, सर हमें एग्जाम में उसी रिलेटेड पूछा जाएगा? हाँ, 90% उसी से पूछा जाता है, 10% मतलब कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा, बट क्वेश्चन थोड़े से ट्विस्ट हो सकते हैं ना, 10% अलग सर, से होता तो है. उसके लिए सर हमें कोई बुक आप रेकमेंड करेंगे? यस, बुक रेफर करना है, लिख लीजिए. जी सर, लिख लीजिए, सबको लिख लीजिए. डिजिटल कम्युनिकेशन बाय साइमन हाइकिंस. डिजिटल कम्युनिकेशन बाय साइमन हाइकिंस. सर इसका लेटेस्ट एडिशन की कोई प्री एडिशन? फोर्थ एडिशन प्लीज. फोर्थ, राइट, फोर्थ एडिशन. एंड एट द सेम टाइम एक और बुक है जो मैं आई विल ट्राई माय बेस्ट कि आप लोग को मैं वो साइमन हाइकिंस तो मिल जाएगी, मैं भी फॉरवर्ड कर दूंगा, और पहले आप सर्च कर लीजिए नेट पे, अवेलेबल है, बिकॉज ऑफिशियली आई विल नॉट एबल टू शेयर नो एनी ई कॉपी, बट अनऑफिशियली आई विल ट्राई माई बेस्ट कि आपको मिल जाए. दूसरा, मेरे पास कुछ एक और बुक्स है टाटा मैक्रो हेल की, नायर सर की, दैट इज ऑल्सो वेरी गुड बुक्स, एंड जिसमें नोमेरिकल बहुत अच्छे हैं. साइमन हाइकिंस में थोड़े से क्वेश्चन के जो प्रैक्टिस हैं वो नहीं दिए हुए हैं, तो वो जो टीएमएच की बुक है वो मेरे स्टूडेंट्स आ रहे हैं, तो मैं उनसे फोटो कॉपी करवा के आपको जैसे ये चैप्टर खत्म होगा तो मैं आपको वो प्रोवाइड करवा दूंगा, अभी इसी वीकेंड तक आपको मिल जाएगा. बट राइट नाउ वी विल स्टार्ट द Gram-Schmidt प्रोसीजर्स फ्रॉम साइमन हाइकिंस, राइट. और दूसरा जो डिजिटल पार्ट है वो आपको सोमश्री से थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, और बीपी लाठी, मैं बता दूंगा कौन से टॉपिक्स, बट दिस टॉपिक इज टोटली रिलेटेड विद साइमन हाइकिंस, और मैं जो पढ़ा भी रहा हूँ टोटल साइमन हाइकिंस ही पढ़ा. नाम सुना है साइमन हाइकिंस का? जी जी सर, जी सर, दैट इज रियली गुड बुक, बट नॉट फॉर कंबाइंड एनालॉग एंड डिजिटल, दोनों कंबाइंड है वो नहीं करना है, ओनली डिजिटल कम्युनिकेशन. प्लीज मैं फिर से बता रहा हूँ, ओनली रेफर डिजिटल कम्युनिकेशन बाय साइमन हाइकिंस. छोटी सी पतली सी बुक है, और थोड़ी सी वो मोटी वाली, बहुत लंबी नहीं, थोड़ी सी कम लेंथ की है, वो वाली बुक रेफर करनी. जी सर, ई बुक के लिए आज सर्च करेंगे सर. हाँ, ई बुक देख लीजिए, अदरवाइज आई विल सेंड टू सॉफ्ट कॉपी. सॉफ्ट कॉपी तो नहीं मिल पाएगा बिकॉज बट मैं फोटो कॉपी वो फोटो घींच के भेज दूंगा. ओके सर, थैंक यू. ओके, एनीवन हैव एनी डाउट प्लीज लेट मी नो सो दैट आई कैन कंक्लूड दिस टुडे. अरे पहले मैम, यू आर नॉट, यू पीपल्स आर, हाँ मैं और बता देता हूँ, यू पीपल्स आर नॉट इन बीटेक, राइट. अब क्या है ना, जो बुक आपने पढ़े हैं, जो क्वेश्चन वहां पे है, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ऐसा चीजें नहीं मिलेगा हमें, राइट. ये इसलिए अंतर होता है ना, जब आप एक टीचर से आप रेफर करते हैं जो आपको पढ़ाते हैं, और आप अपने से ले लीजिए ना, क्वेश्चन तो बनाना अपने हाथ का है, और अपने सीनियर से पूछ लीजिएगा. मेरा इतना ईजी होता नहीं है, टोटली मैथमेटिक्स होता है मेरा, राइट. So, मेरा जो आज का क्लास है, या कभी भी आपने देखा होगा कि मैं शुरू से ही मतलब मैथमेटिकल होगा, सॉल्व करना आना चाहिए आपको. सो कहने का मतलब यह है कि क्वेश्चन तो खुद भी बना सकते हैं, आपको कॉन्सेप्ट है तो बताओ ना. तुम, मैं बताता हूँ, जैसे कि एक चक्रवर्ती जी का बुक हुआ करता था, मैं कोई बुक की बुराई नहीं करता, बट उसमें 500 क्वेश्चन है एक ही चीज पे, यार कॉन्सेप्ट नहीं है ना, तो 500 कर लो या 5000 कर लो, राइट. या इससे अच्छा है कि 10 क्वेश्चन डिफरेंट टाइप्स के कर लें, या 15 क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए, राइट, है ना.
तो मतलब आपने जैसे कि वेलकम वर्ड पढ़ा है किसी ने नेटवर्क में, वेलकम वर्ड, एनीवन, वेलकम वर्ड सर मैंने पढ़ा हुआ है नेटवर्क एनालिसिस. हाँ, सो वेलकम वर्ड टोटली एवरी आईआईटी विल फॉलो दिस वेलकम वर्ड, और उसमें पांच पांच क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन है, और उसी को बार बार रिपीट होता है. लेकिन आप कोई चक्रवर्ती जी का पढ़ लें या कोई और बुक पढ़ लें जिसमें हजारों क्वेश्चन दिया है, देयर इज नो मेनी. मेरे अकॉर्डिंग तो ये नहीं कि आप हजार क्वेश्चन कर लेंगे तो जाके सॉल्व कर देंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता. आपके पास कॉन्सेप्ट होना चाहिए. अच्छा, समझिए आयुषी. सो जितना मैं करा रहा हूँ पहले वो कर लीजिए, एंड यस आई विल ट्राई माई बेस्ट कि जो जो रिसोर्सेज हैं वो मैं प्रोवाइड करा सकूँ, बिकॉज दिस डू दिस कोविड कंडीशन. लेटर ऑन आपको खुद करना है, यू विल शुड बी यू नो सेल्फ इंडिपेंडेंट, बिकॉज अब यू आर इन एम टेक, आप दूसरे को गाइड करेंगे, ना कि खुद बोलेंगे कि ये बुक चाहिए, ये बुक से करें, वो बुक से करें. कॉन्सेप्ट मेनली रिसीव कीजिए, क्यों ऑर्थोगोनलिटी से ऑर्थोनॉर्मलिटी में क्यों आए, क्यों फाइनाइट एनर्जी को मैंने फाइनाइट एनर्जी में कन्वर्ट किया, क्योंकि एनालिसिस टफ था, उसको करना जरूरी था, और इसलिए सिग्नल को इनफाइनाइट सिग्नल को एनालिसिस करना इज वेरी टफ, इसलिए ऑर्थोनॉर्मलिटी पे आए. ये कॉन्सेप्ट आपको होना चाहिए. अंडरस्टूड जसप्रीत? जसप्रीत बेटू, क्लियर है कॉन्सेप्ट? ओके, सो एक मिनट में अटेंडेंस लूंगा और फिर मैं वो करूंगा, कंक्लूड करूंगा.